आप जैसे ट्रैवल करते हैं तो प्राइवेट जेट से ही करते हैं? मैं 3-4 बार कर चुका हूँ। 3-4 बार कर चुके हैं तो आप जैसे फेरी लैंड में। हाँ, फेरी फेरी लेग सस्ते में हो जाता है, 2 लाख रुपए में, 2-3 लाख रुपए में काम हो जाता है। 2-3 लाख रुपए में हो जाता है। और उसमें भी हम 6-7, जैसे 6 लोग जा रहे हैं, तो हिमांशु अग्रवाल करके हमारे एक दोस्त हैं, वो बोले कि चलो अमृतसर चलते हैं। अमृतसर एक फेरी लेक जा रही थी। तो एक तो होता है बहुत बड़ा प्राइवेट जेट, और एक होता है ट्विन प्रोपेलर इंजन जिसमें पंखे होते हैं, जेट इंजन नहीं जी होता। जी जी। तो प्रोपेलर इंजन 10 वाली सीटर, फ्लाइट, 5 हाँ, सीटर, 6 8 सीटर, सीटर। हाँ 6 सीटर। तो हम 6 लोगों ने कॉन्ट्री कर लिया, 30-30 हज़ार रुपये पड़ा, फिर हम चले गए। शाश्वत हम दोनों का भी इन करो, किसी दिन हम पक्का भी पक्का। जाएंगे।